मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस टाइम में तोनीन ज़िला बिम्बर यहाँ पे मदरसे के मुकाम पर आए। यहाँ मदरसा बन रहा है तोनीन के मुकाम पर, तो ये आपको दिखाएंगे सब कुछ। तो यहाँ पे ब्यूरो चीफ गुलाम मुस्तफ़ा नक्शबंदी पंजाब टीवी की जानब से मैं यहाँ पे हाज़िर हुआ हूँ। तो ये एहलियान इलाका ने तो इलामा मदद साहब और जनाब अजहरबाज साहब, कामरान साहब, इन्होंने मुझे दावत दी थी कि हम मदरसे के बारे में कुछ बताना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे हाज़िर हूँ। यहाँ पे तो मैं जनाब इलामा अजहर साहब से पूछूँगा कि आप इस मदरसे के बारे में क्या बताना चाहेंगे। जी जनाब। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। अज़ीज़ान गिरामी कदर हज़रात, आज जिस इदारे के अंदर हम खड़े हैं ये तालिबात का इदारा है, बच्चियों का मदरसा है। तो इस इदारे के अंदर इस इलाके की बच्चियाँ पढ़ेंगी, इस इलाके के अंदर दीन की जो है ना वो खिदमात हासिल करेंगी, तो फिर दीन सीखेंगे और सिखाएंगे। मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। फरमाया तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो खुद कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो ये बेहतरीन अमल करने जा रहे हैं। तो रब्बे कायनात की बारगाह के अंदर दुआ है खालिक़े कायनात हमें कुरान पाक खूब पढ़ने और दूसरों को पढ़ाने की तौफीक अता फरमाए। और आप सब जो सुनने वाले हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है कि इस इदारे के साथ आप ताउन करें और इस इदारे को जल्द अज जल्द पाए तकमील तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। आमीन वाखिर दवाई अल्हम्दुलिल्लाह। ये नाज़रीन देखें, इलामा अजहरबाज साहब कह रहे थे कि यहाँ पे बच्चियों का मदरसा बनाया जा रहा है। तो इंशाल्लाह ये दीनी तालीम देंगे, ये दीनी तालीम काम देगी। तो हम आम तालीम के पीछे भागते हैं। तो मेरे पास अभी कामरान साहब खड़े हैं, मैं इनसे पूछता हूँ ये मजीद क्या कहेंगे। जी जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मैं अल्लामा अज़हरबाज रज़वी साहब आपकी बात को आगे चलाऊँगा। आपने आखिर पे बात की कि अहले इलाका इनसे तावन करें। तो अल्लाह करीम ने कुरान करीम फुरकान हमीद में यही इरशाद फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन तंसुरुल्लाह, तुम अल्लाह के दीन की मदद करो, इन यंसुरकुम, बेशक अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। उसी बात को मैं आगे चलाता हूँ कि जो बंदा इसमें अपना हिस्सा डालेगा, तावन करेगा, अल्लाह ताला की मदद उसे भी मिलेगी। और अल्लाह ताला ने इन दीनी मामलात में ईमान वालों को मुखातब किया है और ईमान वाले ही इसमें अपना तावन पेश करेंगे। ये लम्हा कामरान साहब भी कह रहे थे कि देखेंगे एक अच्छा काम है मदरसे का। तो एहलियान इलाके से भी यही अपील करते हैं और मुखी रज़ा से भी हम यही अपील करेंगे कि आप मदरसे में बढ़ चढ़ कर आप हिस्सा डालें। ये जो हम हिस्सा डालेंगे तो ये हमारे लिए बायस फ़ख्र होगा और हमारी इंशाअल्लाह जो है ना बख्शिश का ज़रिया बनेगा। तो हमारे पास